खोल लिए, थोड़ा सा हैमर की मदद ली थी, उससे ठोक के जो ना स्क्रू हमने खोल लिया। बहुत आसान तरीके से खुल जाते हैं। ये आवाज़ आपकी गाड़ी के अंदर है तो इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो को देखने के बाद आपकी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं आबिर टीवी 0786। उम्मीद करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जिस शहर में रहें अल्लाह पाक आपको खैर और आफियत से रखे। तो एक नई वीडियो के साथ तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हुआ। टॉपिक हमारा ये है, इंजन गर्म होने के बाद एक अजीब सी आवाज़ निकालती है और किस चीज़ की होती है और क्यों होती है। हालांकि इस गाड़ी के मालिक को, ओनर को, किसी मिस्त्री ने भी ये कहा गया तो भाई इसके गर्म होने के बाद पिस्टन की आवाज़ है। बहरहाल हमने जब चेक किया तो कोई पिस्टन की आवाज़ नहीं है। तो इंशाल्लाह हम आपको पहले आवाज़ चेक करवाएंगे, उसके बाद हम काम करेंगे। तो पहले आवाज़ चेक करवा देते हैं, उसके बाद हम काम करेंगे। तो आवाज़ में आपको सुन ले आप, ये देखें आवाज़ आपने सुन ली। और किसी का मिस्त्री ने ना कस्टमर को कहा गया तो भैया गर्म होने के बाद पिस्टन की आवाज़ है, तो पिस्टन की कोई आवाज़ नहीं है। तो देखिए, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना, वीडियो शेयर लाजमी करना, कमेंट में इज़हार करना। तो चलते हैं अपने काम की तरफ। देखिए, ये आवाज़ जो है खतरनाक एक आवाज़ आ रही है। तो इंशाल्लाह इसको आवाज़ को ख़त्म करने के लिए हम आपको मुकम्मल तरीका भी बताएंगे। तो सबसे पहले हमने इसको आवाज़ को ख़त्म करने के लिए हमने ये गोल ढकनी खोल लेनी है इसकी। उसके बाद हमने ये मैग्नेट इसका खोलना है, पानी की मदद लेनी है हमने इस तरीके से। और दूसरी बात, मैं माजरत भी चाहता हूँ, 2 दिन से मैंने कोई वीडियोस नहीं भेजी थी क्योंकि मेरी तबीयत सही नहीं थी, इसलिए कोई वीडियोस मैं नहीं भेज सका। तो इंशाल्लाह आज वीडियो मैं आपको बेहतरीन तरीके से दूंगा। तो इसके मैग्नेट को निकालने के लिए पेचकस की मदद लेनी की पड़ेगी। इस तरीके से हमने मैग्नेट बाहर निकाल लिया। उसके बाद टाइमिंग के बोल्ट है वो खोल लेने नौ के पानी की मदद से, इस तरीके से। ठीक है मेरे भाई, ये ढीले हो चुके हैं। तो मजीद आगे खोलेंगे, वो भी हम आपको चेक करवाएंगे। बोल्ट के ढीले करने के बाद हमने इसके मैग्नेट प्लेट के जो है ना बोल्ट खोल लें स्क्रू। तो थोड़ी सी हथौड़ी की मदद लेनी पड़ेगी, नट जो है ना ढीले हो जाते हैं उससे। तो हमने स्क्रू ये खोल लिए, थोड़ा सा हैमर की मदद ली थी, उससे ठोक के जो ना स्क्रू हमने खोल लिए। बहुत आसान तरीके से खुल जाते हैं। ये आवाज़ आपकी गाड़ी के अंदर है तो इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो को देखने के बाद आपकी गाड़ी का आवाज़ अल्लाह की मेहरबानी से ख़त्म हो जाएगा। आपको दिखा देता हूँ। देखिए, हमने मैग्नेट प्लेट निकाल ली है। उसके बाद आप अंदर की इसकी पोजीशन देख लें, तो वो मैं आपको एक एक चीज़ के बारे में इंशाल्लाह बताऊंगा। वीडियो आपने शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। टाइमिंग के बोल्ट आपके सामने पहले ढीले कर लिए थे, तो अभी हाथ से खोल रहे हैं इसके। तो सबसे पहले हमने यहाँ से टाइमिंग के बोल्ट खोल लेने हैं इसके। तो मेरे दोस्तों, ये हमने टाइमिंग चेंज जो है ना हमने पुरानी निकाल ली है। तो इसके रबड़ों की पोजीशन भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इस वक्त देखें, कैमरा मैन आपको जूम करके दिखाएगा, बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो ये 2017 का मॉडल है और 78 सीसी चाइना का बाइक है ये। तो हम इसके टाइमिंग चेन लेके आए, न्यू ब्रांड टाइमिंग चेन लेके आए। फ्यूचर कंपनी की है, बेहतरीन कंपनी की टाइमिंग चेन है। आपकी गाड़ी के अंदर भी टाइमिंग चेन की ज़रूरत पड़ती है तो इस कंपनी की डालेंगे तो आपकी गाड़ी की मयार बहुत बेहतरीन बन जाएगी और टाइमिंग चेन की आवाज़ भी अच्छी रहेगी। तो हमने इस तरीके से खोल लेना। टाइमिंग चेन को डालने का तरीक़ेकार मैं आपको बता देता हूँ। इस तरीके से डाली जाती है, ये देखें। तो मैं आपको एक दफ़ा फिर बता देता हूँ। इसके अंदर किसी कस्टम मिस्त्री ने ये कहा गया था तो भाई ये गर्म होने के बाद जो आवाज़ कर रही है तो ये है आवाज़ पिस्टन की। तो ये पिस्टन की आवाज़ नहीं थी, वो आपके सामने मैं इसके अंदर जो टाइमिंग चेन का काम कर रहा हूँ तो इंशाल्लाह स्टार्ट करके भी आपको मैं मुकम्मल तरीके से दिखाऊंगा और मुकम्मल वीडियो आपको दूंगा। आप फिर भी देख लेना इसकी आवाज़ कैसी है। तो भाई ये रबड़ भी हम इसके लेके आए, टाइमिंग चेन के अच्छी कंपनी के, उसी कंपनी के फ्यूचर के कंपनी के रबड़ हैं। तो दोनों हमने रबड़ भी इसके अंदर तब्दील करने। तो रबड़ डालने का तरीक़ेकार भी मैं आपको बताता हूँ। इस तरीके से जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपने थोड़ी सी मदद लेनी है पेचकस की, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद आपने ये रूलर का बोल्ट जो है वो एक पहले जो है ना फुर्सत में लगा देना है, क्योंकि अक्सर ये नट लगाते वक्त भूल भी जाते हैं, टाइट नहीं करते हैं या ढीला रह जाता है तो स्टार्ट करने के बाद ये बोल्ट निकल जाता है तो फिर आपको दोबारा खोलनी पड़ेगी गाड़ी। तो आपने हाथों हाथ जो है ना इसको बोल्ट को आपने टाइट कर देना है, क्योंकि ये अक्सर भूला जाता है। भूलने के बाद ये प्रॉब्लम आ जाती है, फिर दोबारा खोलना पड़ता है। तो देना इधर। उसके बाद हमने टाइमिंग चेन का नीचे से जो है ये स्प्रिंग डालना है। उसके बाद हमने इसके नीचे जो है इसका बोल लगा देना है, बोल लगा लेना है, ठीक है मेरे भाई, इस तरीके से। तो मेरे भाई टाइमिंग बांधने के लिए मैं आपको बता दूं, देखें ये टी टॉप का निशान है, ये इंजन के ऊपर निशान है, दोनों हमने बराबर रखने हैं इस तरीके से।
उसके बाद आगे हमने टाइमिंग का जो ये हेड के ऊपर निशान लगा हुआ है, ये निशान और टाइमिंग का निशान दोनों हमने आपस में बराबर रखने हैं। तो यहाँ आपस में बराबर रखने से मतलब गाड़ी बिल्कुल क्लियर आपकी चलेगी। जो एक दांता नीचे होगा या एक दांता ऊपर होगा तो आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आएगी, हो सकता है आपकी गाड़ी के वाल भी टेढ़े कर दे। क्लियर कर दिए तो उसकी गोल ढकनी भी लगा देते हैं। तो वहां से इसका बोल्ट लगा हुआ है तो कर देंगे, हाथों हाथ हमने टाइट कर देना है इसका। ठीक है मेरे भाई, तो देखें टाइमिंग चेन हमने ओके कर दी है। तो यहाँ से आपको दिखा देते हैं, देखें बहुत बेहतरीन तरीके से टाइमिंग चेन टाइट हो गई, मतलब बिल्कुल ओके हो गई। तो उसके बाद हमने मैगल प्लेट की भी साथ साथ में सीलें बदली कर दी है, क्योंकि ऐसा नहीं हो दोबारा ये लीक करने लग गया है, दोबारा डबल मेहनत करनी पड़े, तो सीलें तब्दील कर देनी है इसकी। तो ये मैगल की सील भी हम जापानी लेके आए, तो जापानी लगानी है क्योंकि लीक नहीं करनी चाहिए, इसीलिए जापानी सील लगा रहे हैं। उसके बाद हमने ये ओरिंग सील डालनी है इसके अंदर, बड़ा छल्ला, जिसे ओरिंग का हम बड़ा छल्ला कहते हैं। तो ये भी हमने तब्दील करना है इसका, क्योंकि काम हमने पक्का ही करना है, पूरा करना है, लीक नहीं करनी चाहिए। आपने अक्सर मुझे देखा होगा सिलोशन में नहीं लगाता हूँ, मैं सिर्फ इस ऑयल प्लेट को सिलोशन लगाता हूँ। वो इसीलिए लगाता हूँ कि दोबारा लीक नहीं करेगी, दोबारा मेहनत नहीं करनी पड़े, क्योंकि डबल डबल मेहनत करनी पड़ती है और अक्सर यहाँ से लीकेज का प्रॉब्लम होता है हर गाड़ी के अंदर। तो जो हमें टायर करने हैं ना, तो पेचकस की मदद लेके टायर करना है, क्योंकि प्लेट को चोट मार के नहीं बिठानी है हमने, करके बिठाएंगे तो प्लेट आउट बैठ जाएगी, तो प्लेट टूट भी सकती है। तो मैगल का नट टायर करना है हमने 14 के पाने की मदद से वापसी, और इस तरीके से हमने घोटी फंसा के टायर करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने गाड़ी कंप्लीट कर ली। अब स्टार्ट करके हम आवाज भी चेक करवाएंगे आपको, आपने कमेंट के अंदर अपनी राय देनी है। आप देख सकते हैं हमने गाड़ी स्टार्ट कर ली है, आवाज आप सुन लें। तो पहले इसकी आवाज कैसी थी और अल्हम्दुलिल्लाह अभी आवाज आप सुन लें कैसी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद करता हूँ ये वीडियो हमारी आपको अच्छी लगी होगी और हमारा काम करना भी आपको अच्छा लगा होगा। जो आप हमारे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना, वीडियो शेयर लाजमी क्या करें, कमेंट में इज़हार करना। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे, जहाँ भी रहे हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अल्लाह पाक आफियत करे आप लोगों पे।